क्या आप भी पोर्ट्रेट मोड में फोटो कैप्चर करना पसंद करते हैं लेकिन आपकी फोटो अच्छी नहीं आती? तो उसके लिए ओप्पो ने लॉन्च किया है ओप्पो रेनो 15 सीरीज को, जिसमें मिलता है 50 मेगापिक्सल 3.5x टेलीफोटो लेंस फॉर पोर्ट्रेट, जिसकी मदद से आप कुछ अच्छी फोटो को कैप्चर कर सकते हैं।